रेगिस्तान की तपती रेत पर एक दादी लीची खाकर फेंक देती है। समय बीतता है। एक दिन ट्रेन में सफर करता आर्मी जवान बिल्ली के बच्चे को वहीं छोड़कर चला जाता है। भूखा प्यासा बिल्ली का बच्चा बंजर जमीन पर भटकता रहता है। तभी उसे वहीं सूखा हुआ लीची दिखता है। वो उदास होकर उसके पास बैठ जाता है। रात को अचानक बारिश होती है और लीची को नमी मिल जाती है। कुछ दिनों में वहां एक छोटा लीची का पौधा उगता है। कुछ दिनों बाद लीची का पौधा बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है और बहुत सारे लीची लग जाते हैं। बिल्ली का बच्चा मुस्कुराकर लीची खाता है और उसी पेड़ के नीचे आराम करता है। फिर बिल्ली का बच्चा रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।